देखिएगा भाई, आज ही आप लोगों के आधार कार्ड बनेंगे। आज पहली बार ऐसा वीडियो में आपके लिए दिखाया जाएगा। देखिएगा भाई, नाम पूछ रहा है करके भाई। तो भाई ये कैसा नाम बोल रहा है कि समझ में भी नहीं आ रहा है भाई। दोबारा दोबारा रिपीट करो, दोबारा रिपीट कर दिया फिर भी समझ में नहीं आया। तो तीसरे का पूछने का लगा भाई। ओ तेरी, ये कैसा नाम रिपीट कर रहे हैं भाई। नाम बता रहे हैं या खाली फिरकी ले रहे हैं भाई, समझ में नहीं आ रहा है वीडियो में। तीसरे बंदे से पूछ रहा है भाई नाम। ओ भाई इनने क्या बोल दिया, ये तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अलग अलग वैरायटी के लोग